अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम टू माय चैनल। उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे, अपना काम बड़े बेहतरीन तरीके के साथ कर रहे होंगे। एक और मजेदार इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ आपका भाई आपके सामने हाजिर है। तो आज की इस वीडियो में हम जिस टॉपिक के ऊपर बात करने वाले हैं वो बहुत ज़्यादा अमेजिंग है। बेसिकली आज हम आपको एटीन व्हील ट्रक एक्सीडेंट लॉयर के इंश्योरेंस के बारे में बात करने वाले हैं, किस तरह से आप जो है वो हासिल कर सकते हैं यूएस से, और हर चीज़ डिटेल के साथ शेयर करेंगे। तो आपने क्या करना, वीडियो में एंड तक बने रहना है, कहीं से भी वीडियो को स्किप नहीं करना, बिकॉज अगर आपने ऐसा किया हो सकता है कोई इंपॉर्टेंट पॉइंट आप मिस कर जाए। तो चलते हैं मैं स्क्रीन की तरफ शुरू करते हैं आज का टॉपिक। मगर उससे पहले तमाम दोस्तों से इल्तिमास है कि वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को लाजमी प्रेस करें ताकि इस तरह की मजीद इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आप तक पहुंचे। तो चलिए चलते हैं मेन स्क्रीन की तरफ। So here we are at the Google स्क्रीन, जहाँ पे हमने खोल लिया द बेस्ट कमर्शियल ट्रक इंश्योरेंस कंपनीज फॉर द 2023। सो कंपनी जो है कमर्शियल ट्रक इंश्योरेंस इज द कवरेज टू द protecting truck businesses that use truck or the independent truck drivers. The guide will cover all of the information businesses own, and the contributor should know why buying the commercial truck insurance. More specifically, the guides will review how commercial truck insurance work, how much it costs, and different coverages opinions. So requirement for the business, how to get the truck insurance quota, and the top insurance providers. Before driving into the details, here the preview of our topics. Insurance are of the providing list of the top 10 commercial truck insurance companies. We are willing to search down to the three best provider or to choose. So basically ये उन्होंने कहा कि यहाँ पे जो है ट्रक की शोध कवरेज जो होती है वो ट्रकिंग बिजनेस के लिए क्यों जरूरी होती है, यहाँ पे इसकी इंपॉर्टेंस को वो बता रहे हैं कि इसमें आपको गाइड करेंगे कौन सी कंपनी जो है बेस्ट है और इसको क्यों वो जो है चूज करना चाहिए। इसी तरह उन्होंने जो टॉप 10 कंपनीज में से जो है वो बेस्ट कंपनीज जो है वो तीन कैटेगरीज के हिसाब से उन्होंने शॉर्ट लिस्टेड करके आपके लिए दे दिए ताकि आपको उनमें से चूज करने में आसानी हो जाए। So let's go and look further the best for the best overall high risk drivers and the custom policies. So ये तीन कंपनीज हैं जिन्होंने उनको डिफरेंट रेटिंग के हिसाब से जो है उनको रेटिंग दी हुई है। बेस्ट ओवरऑल मतलब जो है इसमें फाइनेंशियल स्ट्रेटजीज है, कस्टमर रेपुटेशन है, वो रेटिंग इनकी जो है वो ये है प्रोग्रेसिव। इसी तरह हार्टफोर्ड ये जो है सेकंड नंबर पे है, ये 9.5 जो है इसकी जो है वो ओवर रेटिंग है। इसकी जो है कस्टमर रेपुटेशन वो है ए, जो है इसकी फाइनेंशियल स्ट्रेंथ है वो स्ट्रॉन्ग है, एक्सीलेंट है। इस तरह जो है कस्टमर ये जो है कस्टमर पॉलिसीज के हिसाब से देखा जाए तो ये जो है एक्टिव अक्विटी होगा, इसमें जो है बेस्ट फॉर द कस्टम पॉलिसीज है। इसमें जो है कस्टम पॉलिसी मतलब अपने हिसाब से आप कस्टमर पॉलिसीज को स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं। इस तरह जो है इसकी फाइनेंशियल स्ट्रेंथ है वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। कस्टमर रेपुटेशन जो है वो ए प्लस के अंदर ये फॉल कर रहा था, इसलिए इसकी भी रेटिंग जो है वो 9.5/10 है। सो ये जो है बेस्ट कंपनी जो है वो जो ओवरऑल ऑफर कर रही होती हैं। सो दैट्स इट फॉर टुडे। उम्मीद करता हूं आपको वीडियो पसंद आएगी। मुझे ऐसे वीडियोस के लिए वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को लाजमी रखें। वी विल सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो। देन टेक केयर, बाय बाय।